अरे क्या हुआ अज्जू? अरे यार बहुत खांसी है। क्या हुआ गया? अरे यार 4-5 दिन बहुत परेशान हो, इतनी मैं खांसी बताऊँ, है। मेरे हस्बैंड को भी खांसी आ रही थी, तो मैंने अदरक और सेंधा नमक ना, अदरक को छील करके और सेंधा नमक में इसको थोड़ा सा लगा करके और गले में रख लो, चूसती रहो तो एकदम से सही हो जाएगा। अच्छा हाँ अदरक और अच्छा ओ, अरे यार क्या करो डॉक्टर को बहुत दिखाया, खांसी जा नहीं रही है। बस इतना एक सारा बार सिरप पी गए तब भी कोई आराम एक नहीं बार है। ट्राई करो। हाँ। जब मैं बता रही हूँ ना, जी। मेरे हस्बैंड को खांसी आ रही थी बिल्कुल, मैंने 2-3 बार दिया, पर छोटे छोटे अदरक काट कर रख लो और उसमें सेंधा नमक मिला करके ठीक ठीक अबे चूसो, तो देखना अच्छा। एकदम खांसी एकदम परफेक्ट ठीक हो जाएगी। ठीक है करती हूँ, आज ही उपाय करती हूँ। ओके चलो आराम हो जाएगा तो अच्छा है। ये तो बात करने की बहुत परेशानी हो रही है यार, इतनी खांसी हो हाँ रही है। मुझे पता है, खांसी होती है ना तो बहुत परेशानी होती है। और जानती हूँ गले में दर्द भी हो रहा है इसकी वजह से। अरे सब ठीक हो जाएगा।